अस्सलाम वालेकुम। हमारे शहर जंड में ओपन हुआ एक न्यू रेस्टोरेंट क्यूजीन महफिल के नाम से। मैंने सोचा क्यों ना यहाँ का रिव्यू किया जाए, इसीलिए भूख की शिद्दत कुछ बहुत ही ज्यादा थी तो मैंने कजन्स को पकड़ा और वहाँ पे चला गया। हम जैसे ही वहाँ पहुंचे तो पार्किंग एरिया से देख के आपको पता लग रहा होगा कि यहाँ पे कितना रश होगा, और ये भाई ऐसे देख रहे थे जैसे मुझे देखना सवाब का काम हो। वहाँ पहुंचते हमने मेन्यू मंगवाया और मेन्यू इतना लंबा था कि हम खुद कंफ्यूज हो गए। और यहाँ की खास बात यह है कि यहाँ पे आपको आइसक्रीम, शेक, देसी फूड, फास्ट फूड सब कुछ मिलेगा। काफी सोचने के बाद हमने ऑर्डर की इनकी ये मटन कढ़ाई और प्लेटर नंबर 1, जिसमें शामिल था चेस्ट पीस, लेग पीस, टिक्का बोटी, मलाई बोटी, सीख कबाब, बटेर। और राइस की क्वांटिटी इतनी थी कि 3 से 4 लोग ये प्लेटर आराम से खा सकते। और अगर इनकी टेस्ट की बात की जाए तो हर चीज बेहतर से बेहतरीन थी, हर चीज खाने में मजा आया और इनका स्टाफ भी बहुत ही कोऑपरेटिव था। और यहाँ पर हमारी मुलाकात हमारे इलाके के बड़े इन्फ्लुएंसर नवीद जी से हुई, जिन्होंने हमें सोशल मीडिया के बारे में कुछ टिप्स भी दी, जिसके लिए हम इनके शुक्रगुजार हैं। इनकी सिटिंग भी बहुत ही मजे की थी। खुले आसमान के नीचे आप जबरदस्त किस्म का खाना एंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।